हेलो स्टूडेंट्स, अभी तक आपको प्री मिड वर्क कराया गया था। अब आपका मिड टर्म स्टार्ट हो चुका है। स्टूडेंट्स, जो मिड टर्म में है हमारा सबसे पहला है साउंड ऑफ वोवेल आई। स्टूडेंट्स, जिस तरीके से मैंने आपको वोवेल्स में ए ई कराए हैं, इसी तरीके से आपको वोवेल आई करा रही हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, ये बुक में करा चुकी हूँ मैं, लेकिन आज आपको कॉपी भी कराया जाएगा। देखिए आई डी से कौन कौन से वर्ड बनते हैं? डी आई डी डिट, एच आई डी हिट, आर आई डी रिट। आई पी से एस आई पी सिप, जेड आई पी जिप, टी आई पी टिप। आई एन पी आई एन पिन, डब्ल्यू आई एन विन, बी आई एन बिन। आई एन जी से पी आई एन जी पिन, डब्ल्यू आई एन जी पिंग, विंग, आर आई एन जी रिंग। आई डबल एल इल, एच आई डबल एल हिल, बी आई डबल एल बिल, एफ आई डबल एल फिल। टर्न योर पेज। नेक्स्ट है हमारा ज्वाइन द लेटर्स। हमें इनको ज्वाइन करना है। बी प्लस आई एन बिन, पी प्लस आई प्लस एन पिन, के प्लस आई प्लस एन प्लस जी किंग, जेड प्लस आई प्लस पी जिप, एच प्लस आई प्लस डबल एल हिल, के प्लस आई प्लस टी प्लस ई काइट, एस प्लस आई प्लस पी सिप, एल प्लस आई प्लस पी लिप, टी प्लस आई प्लस एन टिन, आर प्लस आई प्लस एन प्लस जी रिंग। ये आपको ज्वाइन करने हैं। नेक्स्ट है लुक एट द पिक्चर, राइट इट्स नेम। देखिए सामने पिक्चर दी हुई है, इधर आपको नेम लिखने हैं। सबसे पहली पिक्चर किस चीज़ की है? पी आई एन पिन, के आई टी ई काइट, एल आई पी लिप, एस आई एक्स सिक्स, आर आई एन जी रिंग, एफ आई एस एच फिश, जेड आई पी जिप, टी आई एन टिन। नेक्स्ट है सर्कल द करेक्ट वर्ड्स। देखिए इधर पिक्चर दी हुई है, इधर तीन वर्ड दिए हुए हैं। इनमें आपको जो राइट है उन पर सर्कल करना है। सबसे पहली है पिक्चर लिप की, तो मैंने यहाँ पे एल आई पी लिप को सर्कल किया है। फिर पिक्चर है पिन की, पी आई एन पिन, जिप, जेड आई पी जिप, आर आई एन जी रिंग, एफ आई एस एच फिश, के आई टी ई काइट, टी आई एन टिन। इस तरीके से आपको सर्कल करना है। नेक्स्ट है कंप्लीट द स्पेलिंग। के आई जी लिखा हुआ है तो एन मैंने यहाँ पे लिखा किंग, एल पी लिखा हुआ था आई, एल आई पी लिप, आर आई एन जी रिंग, जेड आई पी जिप, पी आई एन पिन, एस आई पी सिप, टी आई एन टिन, डी आई पी डिप। ओके स्टूडेंट्स, ये आपको साउंड ऑफ आई के वर्ड कराए हैं। इसी तरीके से आपको अपनी कॉपी में करने हैं, इनको लर्न करना है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।